Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear students, how are you? Hope you are taking your classes regularly and you have done your previous work, the work we did yesterday. It was about informal letter in your composition copy. So let's tally your work with the book shown on the screen. I hope that you have made the title page and then you must have written the composition. Yes, girls, like this. I hope you have completed your work. You have to write down the format with the pencil if you want. और पेंसिल से लिख लें तो ज़्यादा मुनासिब है आपकी सहूलत के लिए. ठीक है जी. गर्ल्स लुक केयरफुली, दिस इज हाउ द फॉर्मेट इज टू बी कॉपीड डाउन राइट. एंड ऑन द नेक्स्ट पेज यू आर गिवन अ क्वेश्चन to write an informal letter to your friend asking her or for lending you her book. So the possible reasons were given to you. I hope you have used them in completing your letter, informal letter. All right, so this is, I hope that you have completed it by now. और इस अब से आपको जो है वो इनफॉर्मल लेटर लिखना आ गया होगा, उसका तरीका आपने सीख लिया होगा. एंड ट्राई प्रैक्टिसिंग इट. ऑलराइट, टुडे वी आर गोइंग टू लर्न अ न्यू लेसन इन आवर इंग्लिश बुक. ऑलराइट, एंड आई होप दैट यू हैव योर इंग्लिश टेक्स्ट बुक्स विद यू. बट बिफोर वी स्टार्ट आवर न्यू लेसन आई वुड लाइक टू आस्क यू अ क्वेश्चन. ऑलराइट, what is the thing that most people do when they rise in the morning, especially when you have your grandparents living with you, or it might be a habit of your parents, that they do something special every day, every morning or at every evening. वैसे कौन सी इनकी आदत है जो वो सुबह सवेरे normally करते हैं? जिनके grandparents होंगे उनको यकीनन अंदाज़ा होगा. Yes, they read newspaper. And why do they read newspaper? Because, yes, it keeps you well informed. It is a good habit, all right? It widens your outlook and it increases your knowledge. Newspaper जो हैं वो आपकी information बढ़ाते हैं. It is a powerful tool that circulates the information to the people. और फिर इसके अलावा ये एक reliable source भी है और एक general knowledge हासिल करने का बेहतरीन ज़रिया भी है. And girls, do you know, are there any other tools that are used for getting information? Yes. Yes, good thing. Gee, there are many, like magazines, articles, television, radio, books, media. ये सारी चीज़ें जो हैं, आर्टिकल जो टेलीविजन है, रेडियो है, बुक्स हैं, इनसे भी हम इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं. ऑल राइट, our lesson is media as a source of knowledge. This is unit number 6. All right, open up your book at page number 120. All right girls, this is your lesson, media as a source of knowledge. ke media jo hai wo malumat hasil karne ka ek behtareen zariya hai. ab isme aapne you have to learn read the lesson now. So let's start reading. All right. Number 1. Youth, nephew drowned in rainwater pond. Yes students, you see I have read this line in front of you. Theek hai, kyun, why this these words are made so prominent? You can see over here that over here we have different a picture in which they have shown us the same way the headings are made prominent. And why do they do so? They are a part of a newspaper, and in newspaper they, if they want to highlight something, they make it obvious. उसको वो ज़्यादा नुमाया करने के लिए न्यूज़ आइटम या हेडिंग जिसे हम उर्दू ज़बान में सुर्खियाँ कहते हैं वो इस तरह से लिखी जाती हैं. ठीक है, एंड वाई इज़ इट मेक सो? क्योंकि दे वॉन्ट टू द पीपल टू रीड दैट आर्टिकल स्पेशली, दैट न्यूज़ स्पेशली. I have a newspaper here for you, so you can see that in here they have written the headlines like this. All right,
And there is another headline that is over here. All right. And you can see another headline. So they write these headlines just to make the people read the news, whatever they want to tell the people, whatever they want to inform the nation about. All right. So now let's start our lesson. All right, girls, keep a pencil with you so that you can underline new words that you are about to read. Mirpur Khas, a 15-year-old boy and his 5-year-old nephew drowned after they fell into a pond of rainwater in Noor Muhammad Musapota village near Digri town on Friday. Three other children accompanying them were rescued by area people. A group of local people jumped into the deep pond after hearing the victims shouting for help and rescued the three of them. However, Hutta Khan, 15, and his nephew Mohsin Khan, 5, had already died when the rescuers brought their bodies out of the pond. The condition of Sami Khan, 10, and two other survivors was stated to be stable at the Digri Taluka Hospital. Yes, girls. इस न्यूज़ आइटम में आपको क्या बताया जा रहा है? यूथ. यूथ किसको कहते हैं? नौजवान को, किसी भी नौजवान बच्चे को. ठीक है. नेफ्यू कहते हैं भांजे या भतीजे को. ड्राउन का मीनिंग हो जाता है डूब जाना या गर्क हो जाना. और रेन वाटर आपको मालूम है बारिश के पानी को कहते हैं. पॉन्ड कहते हैं तालाब को. ठीक है. आम तौर पे जो हेडलाइन है वो उसमें अल्फाज का चुनाव इस तरह से किया जाता है कि वो बहुत अट्रैक्टिव लगती है पढ़ने वाले को और वो फौरन उस न्यूज़ को पढ़ते हैं. ठीक है. तो यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि एक बच्चा अपने कज़न के साथ या नेफ्यू के साथ जो है वो रेन वाटर में डूब गया. ये खबर है मीरपुर खास की, जो कि प्रोविंस सिंध का एक एरिया है. ठीक है. अ 15-year-old बॉय, 15 साल का बच्चा, एंड हिज 5-year-old नेफ्यू, और उसका 5 साल का भतीजा या भांजा, दे बोथ ड्राउंड, क्या हुए? डूब गए. वेयर? आफ्टर दे फेल इनटू अ पॉन्ड, एक पॉन्ड में जब वो गिर गए जो कि बारिश के पानी से भरा हुआ था. वेयर दिस प्लेस वॉज? नूर मोहम्मद मूसापोटा विलेज, ये एक गाँव का नाम है जो कि डिग्री टाउन के करीब है. एंड व्हाट वाज द डे? फ्राइडे वाज द डे, जुमे के दिन. थ्री अदर चिल्ड्रन अकम्पनिंग देम वर रेस्क्यूड, इनके साथ 3 बच्चे और थे जिनको बचा लिया गया. ठीक है. बाय एरिया पीपल, वहाँ के लोगों ने, इलाके के लोगों ने उन 3 बच्चों को बचा लिया जो उनके साथ थे. अ ग्रुप ऑफ लोकल पीपल जम्प्ड इनटू द डीप पॉन्ड, लोगों का एक ग्रोह उस गहरे तालाब में कूद पड़ा जब उन्होंने आफ्टर हियरिंग द विक्टम्स शाउटिंग, विक्टम्स कहते हैं वो लोग जो मुतासिर हुए हों किसी हादसे से, उनकी जब चीखों पुकार उन्होंने सुनी तो वो उनकी मदद के लिए, टू हेल्प देम, उनकी मदद के लिए वो तालाब में कूद गए. और दे वर सक्सेसफुल इन रेस्क्यूइंग 3 ऑफ देम, उनमें से 3 को बचाने में कामयाब हो गए. हाउएवर, भुट्टा खान 15 एंड हिज नेफ्यू मोहसिन खान, भुट्टा खान और मोहसिन खान जो कि बतदरीज 15 और 5 ईयर उनकी एजेस थी, दे हैड ऑलरेडी डाइड व्हेन द रेस्क्यूअर्स ब्रॉट देयर बॉडीज, जब उनकी बॉडीज सरफेस पे लाई गईं तब तक वो दोनों ही इंतकाल कर चुके थे, फौत हो गए थे पानी में डूबने की वजह से. द कंडीशन ऑफ समी खान 10 एंड टू अदर सर्वाइवर्स वॉज स्टेटेड टू बी स्टेबल. समी खान जो कि 10 साल का था और बाकी बच जाने वाले 2 और अफराद की हालत जो है वो तसल्ली बख्श बताई जाती है. स्टेबल का मतलब है तसल्ली बख्श बताई जाती है. एट डिग्री तालुका हॉस्पिटल, इस हॉस्पिटल में इनको ले जाया गया था और यहाँ पर इनका इलाज हो रहा था. ऑलराइट गर्ल्स, आवर नेक्स्ट न्यूज़ आइटम इज़ नेम्स दैट रिफ्लेक्ट आवर हेरिटेज, वो नाम जो हमारे विरसे की अक्कासी करते हैं. ठीक है. रिफ्लेक्ट का मतलब होता है अक्कासी करना और हेरिटेज होता है विरसा. ठीक है. इस्लामाबाद, नाउ दिस न्यूज़ इज़ फ्रॉम इस्लामाबाद. ड्यूरिंग द सेकेंड ईयर ऑफ चिल्ड्रंस लिटरेचर फेस्टिवल CLF, द ऑर्गेनाइजर्स डिसाइडेड टू मेक अ स्मॉल बट सिग्निफिकेंट चेंज. दे डिसाइडेड टू नेम द रूम
where the CLF sessions would be held after authors and poets and terms that reflect Pakistan's rich literary history. Hence, this year, the sessions were held in the Khulja Simsim Amphitheater, the Shah Abdul Latif Bhitai Library, the Iqbal Room, the Arfa Karim Room, and the Monto Room, among others. According to CLF organizers, the main reason for doing so was to make our children familiar with our rich literary heritage. Some of the sessions in these rooms had a connection with the names as well. For example, sessions connected to technology were held in the Arfa Karim room. Arfa was the youngest Microsoft certified professional until 2008. Now to understand it, Islam, during the second year of the Children's Literature Festival, the बच्चों के दूसरे साल के जो फेस्टिवल जो लिटरेचर फेस्टिवल था उसकी तकरीब के हवाले से ये खबर है. इसमें द ऑर्गेनाइजर्स डिसाइडेड टू मेक अ स्मॉल बट सिग्निफिकेंट चेंज. तो ये जो फेस्टिवल बच्चों का बनाया जाता था जिसका मुखफ़फ़ इन्होंने जिसकी अब्रिविएशन इन्होंने CLF रखी, इसके ऑर्गेनाइजर्स ने जो इसके इंतज़ामिया में लोग शामिल थे मुंतज़मीन थे, व्हाट दे हैव डिसाइडेड, दे हैव डिसाइडेड टू मेक अ स्मॉल बट सिग्निफिकेंट चेंज. इन्होंने एक बहुत ही अहम इसमें तब्दीली के बारे में सोचा. दे डिसाइडेड टू नेम द रूम्स वेयर द CLF सेशंस वुड बी हेल्ड आफ्टर ऑथर्स एंड पोइट्स इन टर्म्स दैट रिफ्लेक्ट पाकिस्तान रिच लिटरेचर लिटररी हिस्ट्री. इन्होंने क्या सोचा कि CLF सेशंस जहाँ पर मुनक्किद किए जाते हैं उन रूम्स को ये लोग क्या करेंगे, ऑथर्स मुसन्निफीन पोइट्स शायर या टर्म्स दैट रिफ्लेक्ट ऐसी इबारतें, ठीक है, जिस जो पाकिस्तान के लिटरेचर रिच कल्चर जो पाकिस्तान का है लिटररी कल्चर यानी जो यस यहाँ पर गर्ल्स ये बताना मकसूद है कि उनके जो माजी में जो इनका अदबी विरसा है जो अदबी इनके पास ज़खायर हैं अपनी पोइट्री में या लिटरेचर में उससे अपनी न्यू जनरेशन को अपने बच्चों को रोशनास कराया जाए, उनको बताया जाए कि उनका माजी कितना उनकी माजी में कितना ज़खीरा मौजूद है उनके लिटरेचर के अंदर. ऑलराइट. Hence, this year, sessions were held in the Khulja Simsim Amphitheater. ठीक है, लिहाजा इस साल sessions जो थे इस सिलसिले में Khulja Simsim Amphitheater में मुनक्किद किए गए. ठीक है, वो amphitheater क्या चीज़ होती है? Amphitheater एक बड़ा सा हॉल होता है जिसमें बच्चों जिसमें एक स्टेज होता है सामने और उसके बाद बहुत सारे चेयर्स रखी हुई होती हैं जो एक तरतीब से पीछे की तरफ बढ़ती चली जाती हैं. ठीक है, और एक इस तरह से हॉल होता है जहाँ पे कोई ना कोई चीज़ परफॉर्म की जाती है. तो इनके उन्होंने नाम रखे जहाँ पे डिफरेंट सेशंस इनके होने थे. तो उनको इन्होंने द शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई लाइब्रेरी का नाम दिया उसमें से एक रूम को, फिर एक रूम को उन्होंने द इकबाल रूम का नाम दिया. आपको मालूम है शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई हमारी सिंधी लैंग्वेज के बहुत बड़े शायर हैं और इनकी बहुत ज़्यादा पोइट्री मौजूद है इस हवाले से. फिर अल्लामा इकबाल जो कि पाकिस्तान के नेशनल पोइट हैं इनके नाम से कमरा रखा गया. फिर द अरफा करीम रूम, अरफा करीम भी हमारी एक बहुत ज़्यादा माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल रह चुकी हैं. एंड द मोंटो रूम, ये भी मोंटो जो हैं इनके नाम से मौसूम किया गया एक कमरा मंसूब किया गया है कमरा, और ये भी जो है हमारे मुसन्निफ़ रह चुके हैं पाकिस्तान के, अमंग अदर्स. दूसरे और लोगों के अलावा भी ये चंद मखसूस थे जो कि जिनके नामों पर रूम्स के नाम रखे गए. अकॉर्डिंग टू CLF ऑर्गेनाइज़र, द मेन रीज़न फॉर डूइंग सो वॉज टू मेक आवर चिल्ड्रन फेमिलियर विद आवर रिच लिटरेरी हेरिटेज. ऐसा करने से मुराद क्या थी, मकसद क्या था? ऐसा करने से असल मकसद ऑर्गेनाइज़र्स के नज़दीक ये था ताकि हम अपनी कमिंग जनरेशन को, हम अपने बच्चों को अपने माजी के इस पूरे जो विरसा हमें अपना अदबी विरसा जो मिला है अपना उससे रोशनास करा सकें अपने बच्चों को.
हमारे बच्चे जान सकें कि इनके फोर फादर्स ने, इनके एंसेस्टर्स ने अपनी लैंग्वेज में कितना काम किया है. ऑलराइट. सम ऑफ द सेशंस इन दीज रूम्स हैड अ कनेक्शन विद द नेम्स एज वेल. इन रूम्स के कनेक्शन, यानी कुछ इस सेशन में जो भी कमरे थे उनके नाम जो है वो कुछ लोगों के नाम पर रखे गए थे. जैसे कि सेशन दैट कनेक्टेड टू टेक्नोलॉजी वर हेल्ड इन द अरफा करीम रूम. ठीक है, जो टेक्नोलॉजी से रिलेट करते थे काम, वो जिस कमरे में मुनक्कद किए गए उसका नाम अरफा करीम रखा गया. अरफा करीम एक हमारे यहाँ की एक बहुत ही होनहार बच्ची थी. अरफा वॉज द यंगेस्ट माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल. वो वाहिद बच्ची थी जो कि इतनी कम उम्र में एक सर्टिफाइड प्रोफेशनल बन चुकी थी माइक्रोसॉफ्ट इंजीनियरिंग में. ठीक है, और शी वॉज अंटिल 2008, और फिर उस बच्ची की डेथ हो गई थी. तो उसको खराज तहसीन पेश करने के लिए, ग्रेटिट्यूड पेश करने के लिए उस बच्ची का नाम भी इसमें शामिल किया गया. ऑलराइट स्टूडेंट्स, दिस इज़ योर लेसन फॉर टुडे. यहाँ तक कि आपने रीडिंग कर ली, और आई होप कि इसकी आपको समझ भी आ गई होगी इसकी ट्रांसलेशंस. अब आपको क्या करना है, इस लेसन को दोबारा पढ़ना है. ठीक है, और जो इसमें न्यू वर्ड्स हैं, यू हैव टू सर्च देयर मीन, यू हैव टू डू द रीडिंग फर्स्ट थॉरोली, एंड देन यू हैव टू फाइंड द मीनिंग्स ऑफ द न्यू वर्ड्स. अंटिल वी मीट अगेन इन आवर नेक्स्ट क्लास, स्टे सेफ, स्टे होम. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.